हाय गाइस, मैं यश। आज फिर से द हेनरी स्टिकमिन कलेक्शन। प्रेस स्टार्ट। प्रेस स्टार्ट। प्ले। तो अब स्टार्ट करते हैं। हम कहाँ तक पहुँचे थे? ये और ये लॉन्च। क्या तो हमें टॉपिक क्लैन ने पकड़ लिया है। रिमोट, जादू या फिर अंदर की ताकत। देखते हैं। रिमोट। ओ, ऐसा होता है रिमोट से। अमंग अस के साथ हम भी उड़ गए। हेनरी वाज नॉट द इम्पोस्टर। जादू। थंडर 2। हम बच गए। अब क्या करें? लॉक तोड़ते हैं। कोई भी लॉक नहीं है। फिर मैं लॉक तोड़ के रहूंगा। अभी भी कोई लॉक नहीं है। अब तो मैं लॉक तोड़ के ही रहूंगा। ये रोको। अब तो लॉक तोड़ ही डालूंगा। लॉक नहीं है। अब तो मैं लॉक तोड़ ही डालूंगा। ठीक है। और अब मैं लॉक तोड़ ही डालूंगा। ठीक है, तुम्हें लॉक चाहिए? ये लो लॉक। गेम ने हमें खुद लॉक दे दिया। ये अब क्या करें? बॉम्ब। दरवाजा खुल गया पर हम फट गए। वाह। मेटल हैट। मेल्ट रे। खुद ही मेल्ट हो गई। मेटल हैट। ये कुछ भी नहीं हो रहा। भागो। हथियार। अब हम क्या करें? ओ, हथियार। अब क्या लूं? बड़ी तलवार, प्यू प्यू गन या फिर अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर। ग्रेनेड लॉन्चर ठीक लग रहा है। ये लो। ये ओ, हमने छेद कर दिया। हमने स्पेसशिप पे छेद कर दिया। तलवार। ये मैं तलवार। ओ, ज्यादा भारी है। प्यू प्यू गन। प्यू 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 प्यू। Pew, pew, pew. Hello? Oh no. अब क्या करें? उसके पैरों तले जमीन हिला दे। हार्डल या फिर नैनो सूट। That's not going to help you. But that's not. There you are. Oh.
सोलर पैनल यहाँ पे है वो बंदा। अब क्या कर रहे? तो हमारे पास मैनुअल ये रॉकेट। The release mechanic is located near your thumb and right hand. It's a small button with the missile symbol. All you need to do is to hit that fire of the missile. Warning: if you do not disconnect the missile, it may activate while it's still connected or stored. अच्छा, मुझे कुछ समझ में नहीं आया। ग्रेविटी तो चीफ सोलर पैनल टूट गया है। अब क्या होगा? अब हम क्या करें? ये धरती है, ये एक और भयानक सैटेलाइट है, ये उससे भी ज़्यादा भयानक सैटेलाइट है, और ये क्या है उसकी अभी भी तलाश हो रही है। ये दिखता है, उधर को हम भागेंगे तो क्या करें? ओ ये लेज़र है इसमें। ये क्या बात हुई भाई, हमने धरती उड़ा दी। ये यहाँ पे चलता है। शुई। अब इससे क्या करेंगे? ये रेडियो से अटैच है। ये रेडियो सैटेलाइट थी, इस पर हम अटैक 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 बोल रहे थे। ये क्या है? धरती तो फिर ये लगता है। हम इसके अंदर चले गए। One of our offsite drop pods is on a direct collision course with the station. 3, 2, 1. अच्छा, मिशन कंप्लीट। फ्री मैन, ठीक है। ये तबाही, ये बढ़िया। अब क्या हो रहा है? हम बॉल से भाग रहे हैं। टैंक हमने टॉप एट से चुराया। लॉन्च के एक दिन पहले ये ट्रेन है, हमें इसको लूटना है, और ये पैसे वाला है। कुछ है उधर। ये धम गन हम पर हमला हो रहा है, तलवार फायर कर रहे हैं। अब किया, ओ हमारा टैंक छन्नी हो गया। अब तलवारें वापस फेंकिए। ये तो अब क्या करें? हंकर, ये क्या होता है? अच्छा बंकर। हम बंकर के अंदर छुपे हुए हैं। हम ठुक गए।
हमें देखना चाहिए था हम कहाँ जा रहे हैं, हम ठुक गए वरना। फायर फायर कुछ नहीं हुआ। Stop the train! ट्रेन रोको। ओ नो, Train's in trouble. I can't stop it! ट्रेन बहुत स्पीड में ये आ रहा है। ट्रेन ठुक गई। Well, that's one way to do it. वाह, हमने ट्रेन ठुक दी। Let me get all this money out of here. कैसे करें? ये बलून से, पर्स से, या फिर फोर्स फोर्स उड़ गया। पर्स, इस पर्स के अंदर डालो। Man, this will take forever. 何？お前はもう死んでいる。ये आ गया। बलून। ओ, हम उड़ गए। ओ, ये क्या हुआ? This belongs to you. कॉम्बो, शेल बाउंस, या फिर सुई। सुई से क्या करेंगे? What you ये do? सुई, ये पट्ट, ये बच गया, हम तो गए। शेल बाउंस, ये कॉम्बो। Stickmin. अच्छा, दी एंड। Seems like we're out of the danger zone. That should do the trick. ठीक है, और हम भाग गए। मिशन कंप्लीट। हम पैसे लेकर भाग गए। क्रिएटेड बाय वॉल्स यूनाइटेड, ब्ला ब्ला ब्ला। ओह, ये क्या था? कैपिटल गेन।